प्रियंजलि शर्मा। प्रियंजलि का क्या मतलब होता है सर? प्रियंजलि का मतलब है जो अपने आइडियल मैन को हमेशा वर्शिप करे, मतलब जो भी मेरा आइडियल मैन होगा मैं उसका एक तरह से उपासक कहा जाता है। और सेकंड इट आल्सो मींस क्यूट एंड चार्मिंग पर्सनालिटी। कैन यू बी अ लिटिल लाउडर प्लीज प्रियंजलि? यस। Yet, then you have shown in your notable achievements that you have secured first position for my student in graduation. What does it mean? In the class, in the board, in the university? No, sir, only in class. All right. And your hobbies are dancing? Yes, sir. Dancing. Which traditional Pahari dance you take part in? Sir, Sirmori, Pahari Natyam, as well as also I love to dance on old songs. Old song means? Sir, old Bollywood songs or? No, sir. Sir, actually, the region where I belong to, there is, it is called Jhumar dance in Haryana. So, which usually, when the women sing a song and in a beat of Dholak or Thali, we used to dance. So, I love to dance. You don't belong to Haryana? But sir, my region is very close to Haryana, so Haryana culture influence is also there. Which place you come from? Sir, I belong to Dighali. It's a village near Paunta Sahib. Mm-hmm. All right. It's in Sirmaur district. Yes, sir. And which part of Haryana is impacted with it? You see that we have cultural impact of Haryana. Yes, sir. Mm-hmm. Sir, actually, because the area is near to, I will say that my... Because from your biodata, I see you live in Solan. Yes, sir, I'm living in Solan. And how many years have you spent in Paunta? Sir, I spent 17, 18 years in Paunta. Okay. Yes, sir. And then you see, you write diary? Yes, sir. But from your... This form, the way you have filled it, is there any difference between diary and diary? Sorry sir, maybe it is a grammatical mistake. Uh-huh. You said? You have written diary writing? Diary. Right. Okay. You write diary every day or? No sir, I used to write in. I used to write it every day initially, but when I came to the stage of preparation, it has been more occasional or incidents based. Mm-hmm. And you did your graduation from HNBGU. Yes. What does it mean? UNIT London Bohemian University. It is in Uttaranchal? Yes, sir. Uttaranchal. You did BSc as a regular student from Dehradun? Yes, sir. You went to Dehradun? Yes, sir. Your father is posted in Solan? No, sir. No. He is in Sirmaur. I live alone in Sirmaur. Why? Why Solan? Sir, for self-study. Why you have chosen Solan? Sir, so one reason is library is there. My friend suggested me that there is a library. And sir, second is that I want to move out of my village. My friends are in Solan. So they suggested me that you should come and you will get a good atmosphere to study. So that's why I came in Solan. And what did you find? Was it a good atmosphere? Sir. You see, your friend suggested that you should come to Solan because the atmosphere is good. This is what you said. Yes, sir. Did you find it so? Yes, sir. All right. You are a science graduate. Yes. So why you are choosing to be an administrator? Why not a scientist? Sir, initially I was not aware about civil service. It was during a college when one of my friend was preparing for civil service, and by seeing him or his curiosity or his experience, I decided that I should also prepare for civil service. And Pahari Natyam performs Sirmaur. What are the other districts where Natis Sir, Kullu Nati is also very famous. Mm. Then Mandi Nati, Sirmori Nati, even in Shimla. There are different versions of Nati, but they performed in different parts of the district.
Himachal. What are the other major dances of Himachal Pradesh apart from Nati? Sir, apart from Nati, Cham dance of Lahul Spiti is very famous. Then Kayang and Bakyang of Kinnaur is also very famous. Even in Sirmaur, Ghee, Rasa, these are the dance which are very famous in Himachal Pradesh. And any dance of Kangra? Sir, any dance? Kangra is one of the... Kullu Nati of Kangra is very famous. Kullu Nati of Kangra? Yes. No, sorry sir. Mm-hmm. Sir, I'm sorry, I'm not able to recall it. Rajini, you are the science graduate and you studied physics, chemistry and mathematics. So what is quantum physics? Sir, quantum, so I can relate it with the quantum computers. That was my next question. You can straight away tell what is quantum computer. Sir, quantum computers are different from a conventional computers for very... Sir, quantum computers is just like that in a conventional computer we can use one or zero, not simultaneously, like these are the... But... Like digital, it is either one or zero. Yes, sir. Or in a quantum computer we can simultaneously use zero or one. And quantum computers basically used for a high in case of in a high emerging technology. Correct. So are they any different from supercomputers or are they same? So they are different from supercomputers because conventional computers when they are so because conventional computers become supercomputers when they have a better hardware, better software. During the course of your preparation in general studies, which was your favorite subject? Sociology. In general studies? In general studies, sir. Sir, it is history. History was your favorite? Yes, sir. Other than history? Sir, other than history, I like current affairs a lot. Current affairs? Yes. So what is... have you heard of IMF? Yes, sir. They provide various bailout packages. So, can you elaborate a little bit on these bailout packages? Sir, International Monetary Fund has recently provided a bailout package to Sri Lanka. Okay, good. And, sir, they provide loans on a conditional basis. Like, if there is a chances of improvement in economy and the various measures have to be taken by that country, such as they have to increase the tax, they have to impose tax on the people. Second, they have to cut down their expenditure. So, IMF provide loan to the countries. What was the quantum of the loan which was, or the bailout which was provided to Sri Lanka? So, it is around, so I am not sure, but it is around 3 billion. It is 3 billion. 3 billion. It is 3 billion. Has Pakistan also availed such a facility recently, or are they in talks? Are you aware of this? Yes, sir. They are in talks to get loan from IMF. Is bailout package a loan or a grant? Sir, it's a bailout package. So it is not a loan? Okay, sir. It is not a loan. Okay. So, why did Sri Lanka reach to a stage where they had to seek a bailout package? Sir, there are many reasons. One reason lies in their political situation because there is a dynasty politics. So, huge political expenditure was there and some very... some political decision has been taken, like they have decided to switch over the organic farming, which has disturbed their farm, which has disturbed the agriculture of that reason. Second reason related to COVID pandemic, because the Sri Lanka economy depends more on the foreign exchange, so tourism also got impacted due to COVID pandemic. Third reason is because of the Easter attack. So, because of the Easter attack that took place in Sri Lanka pre-pandemic. Sir, other reasons lie in their economic sphere that are also related to the COVID pandemic hit their economy and the decision to start natural farming also disturbed their agriculture. Pranjali, what are digital universities? Sir, digital universities which work more on internet basis. They will provide the teaching and learning services through internet. So,
Are there any digital universities so far in India? Sir, yes, sir, but Rajini, recently the government has announced first nuclear plant to be set up in northern part of India. So are you aware of that? No sir, I'm not aware. How many nuclear facilities are there in India, nuclear plants are there in India? Sir, there are many. I can tell their name. Okay. Like Narora in UP is there, and Kudukulam in Tamil Nadu, Kakrapara is also there. Then we have recently Jaipur in Maharashtra. So do you think nuclear energy is a good alternative to the conventional energy sources? What is your take on it? Sir, it is good if we scientifically and in a very, if we do scientifically to help, if we scientifically harness nuclear energy, so it will be good. And because India is a responsible country and we can do it to replace our fossil fuels and we can... What is the current share of nuclear energy in our total energy mix? Sir, current share is... Sir, I'm not able to recall it. Fine, that's fine. Are you aware of the new foreign trade policy that we have recently introduced? Yes, sir. So, tell some features. Sir, four features. So first is export related. We want to make our export sector more competitive and to increase our share of export at global level. Sir, second is with respect to import, that we want to become self-reliant in strategic sectors and to reduce our import dependency. Which sir, includes, the sectors include, the strategic sectors include? Sir, strategic sectors include, sir, like our nuclear atomic sector and also some such as lithium and which we use in our solar PV modules. And sir, third is to increase foreign investment in India. So that's it. Pranjali, what is Jan Aushadhi Mission? Medicines at an affordable rate to the people of country. So generally the generic medicines have been provided through these shops in our country to people. So what are the steps that we are ensuring that this Jan Aushadhi Mission is implemented well in our nation? So it's a four-pronged strategy to implement the Jan Aushadhi Mission in our nation, in our country. So do you know those four steps, four pillars which we are going to implement to make sure that Jan Aushadhi Mission gets implemented properly? Anything about the green hydrogen policy? Of state or country? Of country. Okay, sir, India has launched a national green hydrogen mission. So our aim is to... Is it a policy or a mission? Sir, there is also national green hydrogen mission, or green hydrogen policy is also there. But so I'm talking about a national green hydrogen mission. So the one aim is to develop a green hydrogen of a 5 million metric ton. And sir, second is that we are focusing on research and technology so that we can harness the green hydrogen potential of country. And today happens to be a very historic day. 30th April 2023. Something is happening, and that's in the air. That is related to air. Yeah. I'm not sure, but maybe it is related to air pollution. Something currently going on, and entire India is hooked down to it. Something to do with the state head, rather country head, talking to his countrymen. Man Ki Baat. I hope today is the historic day when 100th episode, and this probably started in 2014, October 3rd, in every month end, the last Sunday it was. Do you think this Man Ki Baat has really made some concrete impact
on our own younger generation. सर मन की बात से कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट और हमारे यूथ के बीच का जो एक डिस्टेंस है वो कम जरूर हुआ है, और उसके अलावा जैसे कि प्राइम मिनिस्टर जो हमारे हैं वो मन की बात के थ्रू कहीं ना कहीं यूथ को कि व्हाट आर द स्टेप्स गवर्नमेंट इज टेकिंग प्लेस वो बता रहे हैं. सेकेंड एज एन स्टूडेंट जो यूथ है वो भी अपने जो दिल की बात है कि हम क्या स्टेप्स ले सकते हैं यूथ को एम्पावरमेंट करने के लिए, क्या क्या करंट प्रॉब्लम्स हैं सोसाइटी में, उन्हें कैसे हम दूर कर सकते हैं, तो मन की बात की. और अगर आपको प्रधानमंत्री को अपने मन की बात कहनी हो भारत की ग्रोथ स्टोरी में ऐड करने के लिए तो क्या कहेंगे? सर मैं यही कहूँगी कि स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स बहुत हैं हमारे देश में, बट उनका इम्प्लीमेंटेशन अगर अच्छे से हो जाए तो उसके लिए अवेयरनेस सोसाइटी में क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है. हिमाचल इज कंसीडर्ड टू बी हैविंग अ ह्यूज टूरिस्ट पोटेंशियल, बट इफ यू सी एट द इंडेक्सेस, आई मीन द स्टे ऑफ एन इंटरनेशनल टूरिस्ट इन हिमाचल एवरेजिंग इज जस्ट 1.5 डेज. Why it is? बाकी जगह वो 5 दिन रहता है, गोवा में वो 1 महीना रहता है. Why it's only this small duration he spends in Himachal? Where Himachal has to gear up? Sir, इसके sir can you repeat your question? मैं ये कह रहा हूँ कि बाहर जितने भी हमारे जैसे केरला की बात करें, मैं गोवा की बात करूँ, कश्मीर की बात, वहाँ पे टूरिस्ट जब जाता है तो वो 15 दिन भी रुकता है, 7 दिन भी रुकता है. लेह में ही जाएगा तो वो 4 दिन 5 दिन का प्रोग्राम बना गया. हिमाचल में एक एवरेज वो 1.5 दिन 2 दिन रुकता है. क्यों? एवरेज है, आई डोंट से कि बाकी ज़्यादा नहीं रुकते, बट एवरेजिंग इतनी कम क्यों है? सर इसकी सर मैं शिमला का एग्जाम्पल दे के इसे एक्सप्लेन करना चाहूँगी. सर जैसे शिमला में है तो रिच है, और शिमला में ऐसे कुछ ज़्यादा टूरिस्ट आपको साइट्स नहीं देखने को मिलेगी. मैक्सिमम जो साइट्स है वो टूरिस्ट एक दिन में ही कवर कर सकते हैं. तो इसके लिए ज़रूरी है कि जैसे हम आसपास के जो रीजन है शिमला के जो गांव वगैरह, हम उनको डेवलप करेंगे तो टूरिस्ट जो है वो उन प्लेसेस पे भी विजिट करेगा और टूरिस्ट का जो स्टे है वो भी बढ़ जाएगा. आपको और क्या लगता है कि सरकार को अपने संसाधनों को और विकसित करने के लिए क्या करना पड़ेगा ताकि जो पर्यटन क्षेत्र है वो और जल्दी विकास करे? सर सबसे पहले तो जैसे हिमाचल की जो पोटेंशियल है वो इको टूरिज्म में बहुत है, तो हम इको टूरिज्म वाले क्षेत्र में काम कर सकते हैं. क्योंकि आज के समय अगर देखा जाए तो शहर के जितने भी लोग हैं वो गांव की तरफ आ रहे हैं, तो इको टूरिज्म और एग्रो टूरिज्म और रूरल टूरिज्म पर हम काम कर सकते हैं. सर सेकेंड है कि जैसे कि ट्रैफिक का जो मेन इशू है, जो हमारी मेन टूरिस्ट प्लेसेस है जैसे मनाली और शिमला, तो उसके लिए भी गवर्नमेंट को काम करने की आवश्यकता है कि टूरिस्ट को या तो हम अपना जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसे इतना स्ट्रॉन्ग बना लें कि टूरिस्ट जो अपने प्राइवेट व्हीकल्स लेकर ना आए. सर थर्ड जैसे कि होम स्टे की फैसिलिटीज़ हैं, तो जनरली जो है आज के समय में जो लोग हैं शहर के वो होटल के जो है होटल का अल्टरनेटिव होम स्टे को देख रहे हैं. तो हम जैसे बैम्बू होम स्टे है या कोई ऐसा होम स्टे है जो हम नियर टू नेचुरल प्लेस बना दें तो हम टूरिस्ट को ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकते हैं. इंटरनेशनल कनेक्टिविटी है उसके लिहाज, इंटरनेशनल टूरिस्ट के लिए जो एयर कनेक्टिविटी है आपके यहाँ? सर सिर्फ पांडा साइड नहीं, सारे हिमाचल में. डू यू हैव एन एयरपोर्ट वेयर इंटरनेशनल फ्लाइट्स कैन लैंड? इज इट कमिंग अप? सर यस, सर मंडी नागचला, बट इट हैज बीन शिफ्टेड टू अ प्लेस इन. सो अंटिल देन कहाँ से वो इंटरनेशनल फ्लाइट्स से आते हैं टूरिस्ट? सर अगर हम पोंटा साइड से बात करें तो वो जॉली ग्रांट से इंटरनेशनल इन हिमाचल प्रदेश. सर गगल एयरपोर्ट इज देयर बट आई डोंट नो दैट इट इज इंटरनेशनल. इवन एयरपोर्ट्स आर आल्सो इन शिमला एंड मंडी, बट आई डोंट नो दैट दे आर इंटरनेशनल. आपने डांस को बड़ा अच्छे से जिंदगी में उतारा हुआ है, आप क्या सीखा, व्हाट आर द लेसंस व्हिच यू हैव लर्नड फ्रॉम द जॉनर ऑफ डांस इन योर लाइफ? सर
डांस से सबसे जो महत्वपूर्ण लेसन है मैंने सीखा कि डांस एक ऐसी चीज़ है जो मैं बिना हेजिटेशन के कर सकती हूँ, जिसे मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हूँ डांस से ही सर। कहीं ना कहीं क्योंकि मैं एक्सरसाइज या जिम कुछ नहीं करती, बट जब भी मैं स्ट्रेस में हूँ तो डांस ही मेरे जो स्ट्रेस है उसको रिलीव करता है मुझे। आई एम अ काइंड ऑफ एन इंट्रोवर्ट पर्सन, सो डांस इज लाइक दैट कि मैं अच्छे से इंजॉय करके अपना जो स्ट्रेस है वो दूर कर सकती हूँ। और डू यू थिंक दैट इंट्रोवर्ट पर्संस कैन आल्सो प्रूव टू बी गुड लीडर्स? यस सर, डेफिनेटली। सर भले ही एक इंट्रोवर्ट पर्सन की कम्युनिकेशन स्किल उतनी अच्छी ना हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन के कारण उसे पता होता है कि उसके स्ट्रेंथ और वीक एरियाज क्या है, वो अपनी वीक एरियाज पर अच्छे से काम कर सकता है। सर सेकंड इज दैट कि बीइंग एन इंट्रोवर्ट पर्सन एक ईगरनेस हमेशा रहती है कि हम लर्न करें, तो हम अपने आप को इम्प्रूव करते हैं। और लीडर एक अच्छे लीडर के लिए जो क्वालिटी है कि अपने जो फॉलोअर्स हैं, जो भी एक ग्रुप में मेंबर्स हैं, उन्हें भी एम्पावर करना, तो क्योंकि वो प्रॉब्लम हमने फेस की है इंट्रोवर्ट की, तो हम हमेशा चाहते हैं कि हमारे जो मेंबर्स हैं टीम में हम उन्हें भी एम्पावर करें ताकि इन फ्यूचर वो भी लीडर बन करें। सेल्फ इंट्रोवर्ट्स ऑब्वियसली बेटर सेल्फ लीडर होंगे। यस, यू आर अ सेल्फ लीडर आई बिलीव। और अभी विद रिगार्ड टू your own leadership style, as you said that you are a very introvert person, what are you those attributes which you think make you a perfect candidate for civil services? Yeah, for civil services. Other attributes jo mujhe civil ek acha civil servant bana sakte hain, sir pehla mera helping or empathetic nature, सर सेकंड अभी तक भी जो भी काम मुझे असाइन किया गया है वेदर फैमिली की तरफ से या फिर मेरा जो एम है, मैंने उसे मतलब कमिटेड होकर किया, तो कमिटमेंट टू वर्क विल हेल्प मी टू कमिटमेंट टूवर्ड्स सर्विस। सर थर्ड मुझे लगता है कि ऑनेस्टी इज़ आल्सो देयर मी, एंड एक सीखने की जो चाह है, और एक आप कह सकते हो कि डिस्पाइट अ कॉन्टिन्यूस फेलियर मैं हमेशा हार्डवर्क करती रहती हूँ कि मैं अपने गोल तक पहुँचूँ, तो गोल ओरिएंटेड इज आल्सो अ क्वालिटी व्हिच कैन मेक मी अ सिविल सर्वेंट। एज अ गुड सिविल सर्वेंट इन हिमाचल प्रदेश, व्हाट शुड बी योर टॉप प्रायोरिटी? सर मेरी टॉप प्रायोरिटी तो यही रहेगी कि जो जिस क्षेत्र में मैं जॉब करूँ वहाँ के खासकर जो गरीब लोग हैं और जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं, उन्हें मैक्सिमम स्कीम्स का पता ही नहीं है। स्कीम्स लॉन्च की गई है बट वो इम्प्लीमेंट नहीं होती, तो पहला तो मेरा ये रहेगा कि जितनी भी स्कीम्स हैं, जितनी भी हमारे गरीब लोगों के लिए, मैं वो स्कीम्स को लोगों तक पहुँचाऊँ। सर सेकंड एग्रीकल्चर के फील्ड में मुझे काम करना है ताकि मैं यूथ को एम्पावर कर सकूँ, यूथ को अवेयर कर सकूँ कि आप एग्रीकल्चर में भी हम बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये एक अच्छा इनकम का सोर्स नहीं है। सर थर्ड आई विल डेफिनेटली वर्क फॉर वुमेन एम्पावरमेंट, खासकर लड़कियों को अवेयर करना कि आप सिविल सर्विस और आपके लिए सेल्फ इंडिपेंडेंट होना कितना ज़रूरी है। आपकी डिस्कशन में वी कुड फाइंड दैट आपने बहुत बार कहा कि फ्रेंड्स ने सजेस्ट किया, इन्फ्लुएंस हुए, डू यू थिंक यू आर समबडी हु गेट्स इन्फ्लुएंस सो इजीली, एंड इज इट अ गुड एट्रीब्यूट ऑफ सिविल सर्वेंट? सर एज इन सिविल सर्वेंट मुझे थोड़ा सा तो क्या इमोशनली बैलेंस रहना पड़ेगा, इतनी जल्द मैं हर किसी से तो इन्फ्लुएंस नहीं हो सकती। मुझे मैं डेफिनेटली इस पर वर्क करना चाहूँगी कि मैं सबसे मतलब कब मैं इन्फ्लुएंस ना हो, मतलब सबसे इन्फ्लुएंस ना हो, थोड़ा बैलेंस होकर डिसीजन लूँ। ऑन द कॉन्ट्रेरी लीडर का मतलब इन्फ्लुएंस करना होता है या नहीं होता है? आप इन्फ्लुएंस नहीं होगे, आपने कह दिया, बट विल यू लाइक टू इन्फ्लुएंस अदर्स? Yes, as a leader? Yes, sir. Okay, Prancha. हमारे हिमाचल स्टेट से नेकराम शर्मा जी न्यूज में रहे हैं। इस वजह से मैं उन्हें मिलट मैन के नाम से कहा जाता है। उन्होंने वो मंडी से बिलोंग करते हैं। अभी रिसेंटली उन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया है, क्योंकि उन्होंने मिलट्स के एरिया में काफ़ी काम किया है, लोगों को अवेयर करने के लिए हमें भी मिलट्स ग्रो करना चाहिए, क्या इम्पोर्टेंस है। तो इससे क्या आपके सिरमौर रीजन में भी कुछ ऐसे मिलट्स हैं जो कि बहुत आसानी से ग्रो किए जा सकते हैं?
कोदू इज देयर जो कि उगाया भी जाता है बट अब लोग उतना पसंद नहीं करते. बाजरा भी उगाया जाता है उसके और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से हाटी कम्युनिटी बहुत ज़्यादा नाम सुना है. किस वजह से? शेड्यूल ट्राइब स्टेटस का डिमांड कर रही थी काफ़ी समय से. पिछले साल ही सेंट्रल गवर्नमेंट ने बिल प्रपोज किया हाटी कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब का स्टेटस देने के लिए, तो इसीलिए न्यूज में. तो आपको स्टेटस मिल गया है कि पेंडिंग है? पेंडिंग है अभी, क्योंकि राज्यसभा से बिल पास नहीं हुआ है. तो आपने मेंशन किया कि आपका सब्जेक्ट आपको GS के अलावा ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपके सोशोलॉजी पर, आपके सोशोलॉजी सब्जेक्ट से आपका हिमाचल स्टेट का जो समाज का जो ट्रेडिशंस है जो आपकी सोसाइटी की नॉलेज है आपको लगता है वो इम्प्रूव हुई है सोशियोलॉजी सब्जेक्ट पढ़ने से? आपको क्या हिमाचल स्टेट का जो सोसाइटी है वो बेहतर समझ में आए? यस मैम, हिमाचल में जैसे कास्ट सिस्टम है तो मैं सोशियोलॉजी से मुझे अच्छे से समझ आया कि कास्ट सिस्टम क्यों है, क्या कारण रहे हैं और अब क्यों मॉडर्नाइजेशन के कारण कास्ट सिस्टम में थोड़े चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं. सेकंड, ट्राइबल सोसाइटी के बारे में भी मुझे सोशियोलॉजी से काफ़ी कुछ समझ आया. थर्ड, वुमेन रिलेटेड जो सिचुएशंस है जैसे कि पैट्रियार्कल सोसाइटी है तो क्यों है, क्या कारण है, तो सोशियोलॉजी ने काफ़ी हेल्प की है इन इंस्टीट्यूशंस और को समझने के लिए. वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम क्या है? मैम, रिसेंटली बजट में गवर्नमेंट ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया. इसका मकसद है कि जितने भी हमारे विलेजेस हैं जो कि नॉर्थ हिमालयाज में जैसे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में जो चाइना के अलॉन्ग सिचुएटेड है, वहाँ पर हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है, लोगों को वहीं पर लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करनी है ताकि लोगों का जो आउट माइग्रेशन है उस एरिया से हम उसे कम कर सकें. सेकेंड, हम इसके द्वारा हम चाइना की जो एक स्ट्रेटजी है कि वो अपने क्षेत्र में लोगों को अपने बॉर्डर एरियाज पर बसा रहा है तो हम उसे भी काउंटर कर सकते हैं क्योंकि जो लोग हैं बॉर्डर विलेजेस में वो एक अच्छा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है सर्विलेंस का, तो मिलिट्री को भी काफ़ी हेल्प मिलेगी. क्योंकि हिमाचल स्टेट के कोई डिस्ट्रिक्ट या फिर कोई विलेजेस रिसेंटली आइडेंटिफाई हुए हैं इस प्रोग्राम के तहत डेवलप होने के लिए? यस मैम, किन्नौर और लाहौल स्पीति में कुछ विलेजेस आइडेंटिफाई हुए बट मैं अभी उनका नाम नहीं याद कर पा रही हूँ. ओके, आपने मेंशन किया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नेशनल हाइड्रोजन मिशन है, हाइड्रोजन हमारी ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी है, हिमाचल स्टेट का भी कोई ऐसा प्रोजेक्ट है? हिमाचल स्टेट ने डिसाइड किया है कि एक ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट हम स्टार्ट करेंगे बट अभी मुझे उस प्रोजेक्ट का कहाँ पर किया जाएगा क्या डिसाइड है या उस प्रोजेक्ट के तहत क्या क्या मेजर्स लिए जाएंगे क्या? मैम, ग्रीन हाइड्रोजन जो मिशन है हिमाचल का उसके तहत भी हमारा जो मकसद है कि हमें हिमाचल को ग्रीन स्टेट बनाना है तो पहला तो एम वही है. सेकेंड है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोवाइड करना बट ये जेनरिक एम्स है. यस, कोई स्पेसिफिक पार्ट लोकेशन हमने कोई डिस्ट्रिक्ट डिसाइड किया है इसके तहत कोई और सब प्रोजेक्ट है हिमाचल स्टेट का? आपके सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में रेणुका जी डैम प्रोजेक्ट के बारे में बात है तो बताएंगे कुछ इसके बारे में? रेणुका जी डैम प्रोजेक्ट को नेशनल इम्पोर्टेंट स्टेटस दिया गया गवर्नमेंट के द्वारा. ये इंटर स्टेट एग्रीमेंट है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा और राजस्थान और दिल्ली के बीच में. इस प्रोजेक्ट के माध्यम से हिमाचल प्रदेश 40 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा. उसके अलावा जो ड्रिंकिंग नीड्स है दिल्ली की उसको भी पूरा करेगा. सेकेंड है कि रेणुका डैम प्रोजेक्ट से हम इरीगेशन फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट में. सेकेंड, टूरिज्म को भी प्रमोट कर सकते हैं, वाटर टूरिज्म के अंदर. उत्तराखंड स्टेट का कितना शेयर है जो बाकी स्टेट से क्या क्या शेयर है इसके बारे में मुझे भी जानकारी नहीं है. और अभी क्या इशू आ रहे हैं, क्या ये प्रोजेक्ट इनिशिएट हो गया? सर, प्रोजेक्ट कमीशन हो चुका है 2022 दिसंबर में.
बट प्रॉब्लम्स मेनली लोगों के डिस्प्लेसमेंट रिलेटेड है, प्रॉपर रिहैबिलिटेशन और रिसेटलमेंट रिलेटेड है, कुछ प्रॉब्लम्स एनवायरमेंटल क्लियरेंस रिलेटेड भी थी। अभी आपने वाटर टूरिज्म की बात की, हिमाचल गवर्नमेंट कहाँ पर प्रमोट करने जा रही है? होम टाइम में हिमाचल प्रदेश वाटर टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है, उसके अलावा तत्तापानी और लालजी में भी वाटर स्पोर्ट्स को प्रमोट किया जा रहा है। ये किस पॉलिसी के तहत? नई राय नई मंजिल, ये तो स्कीम है। अच्छा, कोई स्पेसिफिक पॉलिसी जिसमें हमने गवर्नमेंट ने मेंशन किया हो कि न्यू टूरिज्म पॉलिसी 2019 के तहत गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि हम हिमाचल में टूरिज्म डाइवर्सिफिकेशन करेंगे, तो थीम बेस्ड टूरिज्म का एक पार्ट है वाटर स्पोर्ट्स टूरिज्म। आर यू श्योर ये टूरिज्म पॉलिसी में हो रहा है या ये हाइड्रो पावर पॉलिसी में? श्योर कि टूरिज्म पॉलिसी में टूरिज्म। We talk about millets. Yes. Are there some categorization of millets, or we just simply take them and put the barnyard or jowar bajra, or it's categorized like some like positive, negative, neutral? How do you know that you are an introvert person? What do you mean by introvert? So, मुझे दूसरों generally sir मुझे दूसरों से बात करने में hesitation होती है। Even अगर मुझे किसी की help भी चाहिए तो मैं बहुत बार सोचती हूँ कि help लूँ कि ना लूँ। Generally मतलब मैं अपनी गलतियों से ही सीखती हूँ, दूसरों से कभी कुछ information पूछना तो मुझे। But do you share your feelings and thoughts with your parents and family members, or even try to keep the thoughts to yourself? I share it in only my diary. Yes. That's all. Yes. Well, coming now to the one bit you have to be very careful about feeling while feeling your form. There are mistakes. It's a major mistake you have done in your publicity. You have said dairy writing. It's not right. It's very major. Secondly, I have observed that you tend to ask, if not counter question, you try to raise a query, especially for example when sir asked you about the hydrogen policy, you should have spoken about Nisha hydrogen policy, and you asked Nisha or state, and if you had asked to state, then you are not very sure about it. So you are creating problems for yourself. Then at one point you asked Ponta, you were asking about the state, you asked Ponta. I think that was, it was the same on the state. Thirdly, you see at one point of time, you asked for civil services. Of course, if he was asking you whether you are the right candidate, it was meant for, not for matchmaking, but for civil services. Right? So, don't try to avoid raising the queries, because you were trapped actually. If he had asked instead of initial policy, if he had asked, tell the state policy. So you are putting yourself in the trap, right? Then avoid using the words, for example, there is a need to, he's expert, you see, on the subject, but I feel that you unnecessarily inserted the word that I'm an introvert person. There is a need to text, because you should insert a word where you want to bring the interview board to that point, which is your stronghold. You can insert, but if supposing that is not your very strong point, don't try to insert, because you are inviting them to ask questions, and they'll ask you questions. So I will give you two examples. One introvert, what I thought, you see, he could have grilled you badly, you see, if he had wanted. Similarly, if he wanted, he could have asked you, tell me about the state policy, and you didn't know about it.
the many initiatives to promote initiative policy, right? These are my observations, right? You will be very careful. And when you are in the, when you go, they will give you this form. Please be meticulous while filling this form. No mistake. Right? No spelling mistakes, no grammatical mistakes. Make your, because they have facilitated you by giving this form. So you must know what you have to write in everything. जी आप हिंदी में बहुत कंफर्टेबल थे पहले रिलाइज किए, तो अगर इंटरव्यू बोर्ड आपसे ना भी पूछे कि आप कौन सी लैंग्वेज में कम्युनिकेट करना चाहते हैं, तो आप अगर हिंदी में कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो परमिशन लेके हिंदी से ही शुरू करें, ठीक है? जैसे सर ने आपसे अगर इंग्लिश में क्वेश्चन पूछा है तो परमिशन लेके, ऐसे नहीं कि इंग्लिश में पूछा है तो हिंदी में शुरू हो जाएगा, आप उनसे परमिशन लीजिए कि सर मैं हिंदी में आंसर दे सकती हूँ, ऑफकोर्स दे विल से यस। तो एक तो वो चीज़ थोड़ी पॉपुलेशन है, बाकी बेटे वो सर ने बिल्कुल ठीक मेंशन किया था वो फ्रेंड्स वाली बात पर, तीन चार जगह पे आपने मेंशन किया प्लेस ऑफ लिविंग सिविल सर्विसेज, सर ने इंटरव्यू में आपको उसमें थोड़ा कर दिया था। आप बहुत ऑनेस्ट हैं, बहुत इनोसेंट बहुत हैं। एक मेरा सवाल था रहेगा जी, श्योर सर, प्लीज प्लीज सॉरी नॉट प्लीज। आई फाइंड दैट व्हेन यू सी द क्वेश्चन इज आस्क्ड फ्रॉम दिस साइड यू टोटली इग्नोर द अदर एंड टोटली। When she was talking to you, then you had ignored him, this said, good. You have to address the board. Mainly, of course, the person who asked the question, but you can't ignore others. Well, when he was asking, you didn't even look at the man once. When she was asking, you didn't, you ignored him, this said, good. This is what my observation is. Secondly, if you can see a little bearing, like this. Your bearing is like this. अभी भी देख लीजिए, इट्स नॉट स्ट्रेट। अब थोड़ा सा मुझे लगता है कि यू रियली वर्क वेरी हार्ड, स्टिल आपकी गर्दन थोड़ी सी है जो नहीं होनी चाहिए। यू आर लुकिंग एट मी, यू हैव टू बेंड योर एंटायर फेस टुवर्ड्स दिस, दैट्स व्हाट। मैम सर ने बहुत अच्छा कहा, ग्रिल में कर सकता था पर मैं करना नहीं चाह रहा था। सो एक वो नेगेटिव पार्ट थी, तभी मैं आपको हिंट दिया था सेल्फ लीडरशिप वाला, क्योंकि दैट यू कैन ऑलवेज, अगर फंस जाओ तो ये सेल्फ लीडरशिप बोल सकते हो। इफ यू आर ए, यू आर एन इंट्रोवर्ट, यू आर ए गुड सेल्फ लीडर। इफ यू आर ए गुड सेल्फ लीडर, यू अंडरस्टैंड एवरीथिंग अबाउट योर सेल्फ, यू कैन लीड योर सेल्फ, यू कैन लीड द अदर्स। वो निकलने की बात थी, अदरवाइज ग्रेल हो जाओगे कभी, वो थोड़ी सी चीज़ है। देन सेकेंडली, आप थोड़ा सा ना लिप क्लास्पिंग अभी भी आप कर रहे हो, बहुत ज़्यादा हो जाती है कई बार, वो अपेरेंट इतनी ज़्यादा हो जाती है कि आपको कंस्पीकस हो जाती है। दैट इज वन थिंग, थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड थोड़ा सा रखो, एग्जैक्टली घबरा गए, बहुत बड़ा इशू, मतलब पिछली बार इंटरव्यू में बहुत बार मैंने दोबारा से मौत हो गई एक बार की, लीडरशिप और आपके साथ का थोड़ा समय लगा। And leadership is not about influence, it's about empowerment, it's about engagement, it's about service. प्रिंसिपल ये बताया जा रहा है ना, ये नहीं बताया जा रहा है कि आप बहुत अच्छा कंट्रोल है क्लास कई चीज़ों पर, बहुत अच्छा आपने कहा इसको वेरी वेल, एंड यू आर ए पोटेंशियल कैंडिडेट, मतलब जो यहाँ बताया जा रहा है उसको, मतलब डोंट टेक इट नेगेटिव, ट्राई टू इंप्रूव, आई इंप्रूव, बिकॉज यू सी वी सी ए पोटेंशियल इन यू, ये चीज़ें उसी को बताई जाती हैं जिसमें पोटेंशियल होता है, यू अंडरस्टैंड। सो वट एवर वी आर सीइंग टेलिंग यू, इसको बड़ा पॉजिटिव लेना है आपने, डोंट गेट डिसहार्टेंड। ये दीज कमेंट्स आर मेंट फॉर पीपल हु वी सी द पोटेंशियल एंड यू आर वन ऑफ देम, ऑल द बेस्ट। अच्छा है आपका कंटेंट, बहुत अच्छा है, थोड़ा बहुत फाइन ट्यून करने की आवश्यकता है, वो कर लेंगे। मुझे लगता है अगर हम हिंदी में शुरू करते तो आप नेल कर लेते हैं इंटरव्यू क्वेश्चन में, दैट इज व्हाट आई पर्सनली फील। तो कोई बात नहीं, स्टे पॉजिटिव, मतलब बहुत अच्छा, इस साल होगा आपका, यहाँ नहीं होगा तो कहीं और, क्यों नहीं होगा यहाँ, इसी क्यों नहीं होगा, आई मीन दिस इज हियर फॉर श्योर, दिस इज हियर, एंड आई टेल यू प्रियंजलि, परसिवियर, वही आदमी निकला है कॉम्पिटिशन में जिसमें परसिवियरेंस, अपने आप को बर्न आउट नहीं करना है, डिसिप्लिन। जो डायरी लिखता है ना, यू राइट डायरी, दैट मींस यू कैन कम्युनिकेट, यू आर इंट्रोस्पेक्टिव, यू वेरी स्ट्रॉन्ग इन ओपनिंग अ डायलॉग विद सेल्फ और अदर्स, सो इंट्रोस्पेक्शन चली जाती है, समझ लो। जो भी नेक्स्ट कैंडिडेट आ रहे हैं वो
भी सिरमौर से हैं, आपको पता है उनका 6th इंटरव्यू होगा, कैन यू बीट दिस? सिर्फ एच एस का this is the communication channel.